दर्शकों नमस्कार। योग निरोग कार्यक्रम में आप लोगों का स्वागत है। आज हम भस्त्रिका प्राणायाम के बारे में चर्चा करेंगे। भस्त्रिका प्राणायाम कैसे करते हैं, उसके क्या लाभ हैं, किसे करना चाहिए और किसे नहीं, उसके बारे में विस्तार से चर्चा करेंगे। आँखें कोमलता के साथ बंद, बाहर की चीज़ों से मन को हटाकर सारा ध्यान अपने श्वास में, कह सकते हैं अंतर्मुखी हो जाएं। धीरे धीरे आते जाते श्वास को देखें और अपने श्वास को बिल्कुल सामान्य कर दें। श्वास बिल्कुल सामान्य हो जाए, धीरे धीरे श्वास लेते हुए दोनों हाथों को सिर के ऊपर ले जाएंगे और पूरा ऊपर तानने के बाद धीरे धीरे हाथों को श्वास को निकालते हुए जंघाओं के ऊपर रख दें। श्वास लेते हुए हाथों को ऊपर, श्वास निकालते हुए हाथों को जंघाओं पर। जितना समय आपको श्वास लेने में लगे उतना समय श्वास को निकालने में। पूरा श्वास निकालकर रिलैक्स करें। आते जाते श्वास को देखें। इस प्रकार से भस्त्रिका प्राणायाम करें। भस्त्रिका प्राणायाम जब हम करें तो विशेष ध्यान रखना है कि जितना समय हमें श्वास लेने में लगे उतना ही समय श्वास को निकालने में। मान लीजिए 2 सेकंड श्वास लेने में लगाते हैं तो 2 सेकंड निकालने में। दूसरी बात, जब हम भस्त्रिका प्राणायाम करें, हाथों को ज़्यादा से ज़्यादा ऊपर तानना, ताकि हमारे जो लंग्स हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा फूलें और वहाँ पर ऑक्सीजन की मात्रा ज़्यादा से ज़्यादा जाए। और जब हम श्वास को निकालें तो ज़्यादा से ज़्यादा निकालना, ताकि हमारे शरीर से कार्बन डाइऑक्साइड या विजातीय तत्व श्वास के साथ निकलकर बाहर जाएं। इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे। तीसरा, जब हम श्वास लें तो हमारे कमर को इस प्रकार से मूव नहीं करें। जब हम करते हैं तो कमर नहीं हिलना चाहिए। आपका कमर बिल्कुल सीधा, ताकि आपका सीना चौड़ा रहे। तीसरी बात, जब आप श्वास लें आंखें हमारी बंद होना चाहिए, ताकि हमारा कंसंट्रेशन लेवल बढ़े। प्राणायाम, आसन, जब हम आँखों को बंद करके करते हैं तब हमारा कंसंट्रेशन लेवल बढ़ता है, स्ट्रेस लेवल कम होता है और एनर्जी लेवल बूस्ट होती है। इसलिए जब भी आप भस्त्रिका प्राणायाम करें, आपके करते हुए आँखें बिल्कुल बंद और सारा ध्यान श्वास पर केंद्रित करें। ऐसा नहीं कि आप यहाँ कर रहे हैं और आप इधर उधर झांक कर देख रहे हैं, ऐसा नहीं। जब हम भस्त्रिका प्राणायाम करते हैं तो आप देखिएगा ज़्यादा से ज़्यादा ऑक्सीजन हमारे लंग्स में जाने की वजह से लंग्स से संबंधित सारी समस्याएं, जैसे सर्दी, जुखाम, खांसी, अस्थमा, श्वसन तंत्र से संबंधित इस प्रकार की सारी समस्याएं सही हो जाती हैं। नहीं हैं तो कभी आएंगी नहीं, अगर हैं तो धीरे धीरे सही हो जाएंगी। दूसरी बात, दोनों लंग्स के बीच में हमारा हृदय भी है, तो हृदय से संबंधित समस्याओं में भी काफ़ी सहायक होता है भस्त्रिका प्राणायाम। इसलिए बहुत ही उपयोगी प्राणायाम है भस्त्रिका। भस्त्रिका प्राणायाम ही नहीं, प्राणायाम कोई भी हम करते हैं तो हमारा ध्यान हमारे
श्वास पर केंद्रित होना चाहिए, क्योंकि आसन करने से हमारा शरीर का शुद्धिकरण होता है, प्राणायाम करने से मन का। इसलिए जितने भी हम प्राणायाम करते हैं उसका सीधा इफेक्ट हमारे मन पर जाता है। इसलिए विशेषकर जब भी आप करें, चेहरे पर कोई भी तनाव नहीं होना चाहिए। तीसरा, जब आप भस्त्रिका प्राणायाम 3 से 5 मिनट सफिशिएंट है। अगर आप 3 से 4 मिनट करते हैं तो प्राणायाम करने के बाद कम से कम 1 मिनट ऑब्जर्वेशन, जो आपने किया उसका क्या प्रभाव आपके शरीर में आया, उसे मन की आंखों से देखना। ऐसा नहीं कि विश्राम कहते ही या आपके करते ही आंखों को खोलकर हम देखें। आपका राउंड समाप्त होने के बाद ऑब्जर्वेशन, कंसंट्रेट योर सेल्फ रियलाइजेशन, श्वास कैसे आ रहा है, कैसे जा रहा है। करने के बाद ही आप महसूस कर सकते हैं श्वास में हल्कापन, गहरापन। उसे साक्षी भाव से देखना। श्वास आ रहा है, श्वास जा रहा है, श्वास आ रहा है, श्वास जा रहा है। यह प्राणायाम उन लोगों को नहीं करना चाहिए जिन्हें हाई ब्लड प्रेशर हो, हार्ट की समस्या हो, सिर दर्द हो, माइग्रेन हो, उनको मृगी का दौरा आता है, उन लोगों को नहीं करना चाहिए। बाकी सब कर सकते हैं। हाँ, करने के दौरान अगर चक्कर आए, सिर भारी हो, तो वहीं पर रुक कर थोड़ा सा ऑब्जर्वेशन कर लें, फिर दोबारा कंटिन्यू करें। कभी कभी ऐसा होता है कि हम थोड़ा सा करते हैं और हमारा सिर घूमने लग जाता है। ऐसा हो तो आप धीरे धीरे अपनी क्षमता को बढ़ाएं। आप ज़्यादा नहीं कर सकते तो 10-10 के राउंड कर सकते हैं। धीरे धीरे 10, एक हफ्ते बाद 20, ऐसे करके अपनी क्षमता को बढ़ा सकते हैं। दोस्तों, आज हमने भस्त्रिका प्राणायाम के बारे में जाना। कल हम वापस हाजिर होंगे अगले